दोस्तों नमस्कार, मेरा नाम ज़ारा बोरा है। मैं SDPS वेलनेस प्राइवेट लिमिटेड की डिस्ट्रीब्यूटर हूँ। गांव पर्दा, तहसील मनासा, जिला नीमच, मध्य प्रदेश की रहने वाली हूँ। आपके सामने एक चमत्कारी रिजल्ट शेयर करना चाहती हूँ। तो आंटी, आपका नेम क्या है? मेरा नाम बिल्किस। बिल्किस है। अच्छा आंटी, आपका नाम बिल्किस है। तो आप कहाँ रहती है? मैं पर्दा गांव में रहती हूँ। अच्छा, पर्दा गांव में रहती है। तहसील मनासा। अच्छा, तहसील मनासा, जिला नीमच। अच्छा, जिला नीमच। आपका नाम, आप गांव पर्दा, तहसील मनासा, जिला नीमच की रहने वाली है। आंटी, तो आपको अच्छा बताइए आंटी, आपको क्या प्रॉब्लम थी? मेरे अस्थमा की बीमारी है। अच्छा, आपको अस्थमा की बीमारी है। तो आंटी, आपने इसका इलाज करवाया होगा? जी करवाया। तो आंटी, आपने कहाँ कहाँ इसका इलाज करवाया? नीमच करवाया, भिलवाड़ा अच्छा, करवाया। नीमच करवाया, भिलवाड़ा करवाया और बॉम्बे हॉस्पिटल में। बॉम्बे भी करवाया आपने? बॉम्बे हॉस्पिटल कहाँ? में करवाया। सैकी हॉस्पिटल में करवाया। तो आंटी, आपको कुछ रिलीफ नहीं मिला इससे? कुछ भी नहीं मिला। तो अच्छा, आपको हॉस्पिटल से कुछ दिया होगा, दवाई वगैरह, पंप पंप वगैरह? दिया। अच्छा, पंप दिया। तो आप पंप लेते थे, आपको इससे कुछ फर्क नहीं पड़ा? कुछ भी फर्क नहीं पड़ा। अच्छा, तो अभी आप क्या ले रही है आंटी? अच्छा, आप ये दो दवाइयां ले रही है, SDPS वेलनेस का इम्यूनोडोप और SDPS वेलनेस का थंडरब्लास्ट ले रही है। अच्छा, तो आंटी, आपको इस दवाई से कितना रिजल्ट मिला? ये दवा लेने से मुझे पंप छूट गया। अच्छा। और ये सांस नहीं कर सकती, सांस नहीं कर रही मुझे। अच्छा। और मुझे 90% आराम मिला। अच्छा, आपको 90% आराम मिला। पहले सांस चल रही थी, आपको खतरनाक, अभी से सांस रुक गया है आपका, ज्यादा चलता नहीं है। अच्छा, तो आंटी, आपको ये कितना टाइम हुआ दवाई लेते लेते? ये 1 महीना हुआ। अच्छा, आप 1 महीने से दवाई लेती है। तो आंटी, आपको 1 महीने से दवाई लेने तो आपको कितना रिजल्ट मिला इस दवाई से? ये दवा लेने से मुझे 90% रिजल्ट मिला। अच्छा, 90% रिजल्ट मिला है आपको। तो देखो, आप सभी को देख लो, आपके सामने रिजल्ट है कि ये इनको इतना खतरनाक अस्थमा का प्रॉब्लम था। ये 3 साल से परेशान थी और आज ये SDPS वेलनेस की दवाई लेने से ये बिल्कुल 90% इनको रिलीफ है। तो आप सभी को धन्यवाद। और ये जिन्होंने दवाई बनाई है, फाउंडर, इस कंपनी के फाउंडर को धन्यवाद कहना चाहती हूँ। बस।